अरे वाह, इतना बड़ा ग्लास है। मैडम क्या करे, ग्लास के अंदर में पानी को डाल रही है। अभी मैं इसके ऊपर में चढ़कर स्विमिंग पूल का मजा लेने के लिए जाता हूँ। अरे तो स्विमिंग पूल तो बहुत ही हाइट पर है, मुझे आइडिया लगाना पड़ेगा। सबसे पहले छोटे वाले डब्बे के ऊपर में चढ़ जाता हूँ। अब मैं दूसरे वाले डब्बा पर जंप करता हूँ और उसके बाद में कोको कोला वाले डब्बा पर जंप कर देता हूँ। अब तो मैं मिनी स्विमिंग पूल में नहाने के लिए जाऊंगा। मजा ही आ गया मिनी स्विमिंग पूल में नहाने में। अरे मैडम क्या करने के लिए आ रही है? अभी मैं ग्लास के अंदर का पानी को पी लेता हूँ। अरे मैडम, मैं ग्लास के पानी के अंदर में फंसा हूँ, पानी को मत पियो। अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूंगा? मेरी आत्मा की शांति के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाहर निकलने का रास्ता मिल जाए, दम लगा के हिस्सा, जोर लगा के हिस्सा। अरे मेरे पेट में बहुत ही ज्यादा दर्द करे, मैं पोटी करने के लिए जाती हूँ। अरे नहीं, मैं तो टॉयलेट सीट पर गिर गया।